Enemies मिला ahead. के Marked a आपके सभी का location. इस नए वीडियो में स्वागत है। Marked a दिस location. इज गैरी। लिपोका में लैंड करते ही हमने लूट स्टार्ट कर दी। हमें पता था यहाँ पे 2 स्क्वाड आ चुकी है। भाई साहब लूट तो हो गई, अब फाइट का मजा लेते हैं। तभी लेफ्ट से तभी हमने सामने की ओर रश कर दिया। Enemies ahead. मेरे टीममेट ने कॉल दिया, शायद के पीछे एक बंदा है। तभी लिपोका से पास से जाते हुए हमें गन के साउंड है। तभी राका ने एक नॉक कर दिया। अब बारी थी पुश करने की। मैं लेफ्ट से पुश कर दिया। तभी इसके बाद हम स्कूल की ओर निकले। मेरे सामने से भाई साहब एक बंदा निकला। तभी मुझे लेफ्ट से साउंड है। कुल मिला के 3 बंदे थे। एक नॉक हो चुका था, 2 तभी हमने पुश कर दिया। जाते जाते वो बंदा राका को खा गया। निकलना तो बाहर को। यहाँ से लूट करके हम रुइंस की ओर निकले। 6 बंदे अभी भी बाकी थे। बहुत ढूंढने के बाद तभी मैंने कहा पुश करते। मेरे टीममेट को मैंने कहा तू मुझे कवर दे, मैं पुश करता। तभी देर से साउंड आया। ये गया। और भाई साहब यहाँ पे 1v3 हो गए। अब बारी थी एक बंदे को ढूंढने की। हमने हिल किए और यहाँ से उसे ढूंढने निकले। काफ़ी समय ढूंढने के बाद हम यहाँ आए। और एक और डिलीशियस चिकन डिनर। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। हाँ